फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल 360 डिग्री फैक्ट्स। ये मेरा फर्स्ट वीडियो है। इसके पहले जो मेरे प्रो वीडियो को आप लोगों ने सपोर्ट दिया उसके लिए वेरी वेरी थैंक्स। ऐसे ही हमें आगे भी सपोर्ट देते रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो अब शुरू करते हैं हमारा ये वीडियो। इस वीडियो में हम सबसे पहले उस सवाल के बारे में डिस्कस करेंगे जो बहुत ही कॉमन होता है, जो लगभग हर किसी के मन में होता है। जी हाँ, आप लोगों ने सही समझा। हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं? जब भी हम ज़्यादा खा लेते हैं, बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं, तो अजीब सी फनी आवाज़ें निकलती हैं। उसे ही कहते हैं हिचकी। तो आखिर ये फनी आवाज़ें आती कहाँ से हैं और क्यों आती हैं, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। हिचकी आने का मुख्य कारण होता है हमारा डायफ्राम, जो कि चेस्ट के नीचे प्रेजेंट होता है। इसका काम बहुत ही सिंपल होता है। जब भी हम सांस लेते हैं तो ये पंप कर जाता है ताकि एयर को स्टोर कर सके और वापस सांस को छोड़ने समय वापस वो अपने साइज में आ जाता है। लेकिन कभी कभी कुछ एक्टिविटीज के कारण ये इरिटेट हो जाता है और इसी इरिटेशन के कारण हिचकियाँ आती हैं। अब उन एक्टिविटीज के बारे में देखते हैं जो कि डायफ्राम को इरिटेट करती हैं। तो वह है जल्दी जल्दी खाना, बहुत ज़्यादा मात्रा में खा लेना, स्टमक में या थ्रोट में किसी तरह का इरिटेशन होना, नर्वस होना या एक्साइटेड होना। अब देखते हैं, हिचकियाँ तो बहुत ही कम समय के लिए आती हैं, जनरली 1 या 2 मिनट के लिए, लेकिन कुछ केसेस में ये कुछ दिनों या कुछ हफ्तों तक भी चली जाती है। खैर, डॉक्टर उसे एक तरह का मेडिकल प्रॉब्लम कहते हैं। हिचकियों को रोकने के लिए हम सब ने बहुत सारे उपाय किए होंगे, जिसमें से बहुत ही कॉमन उपाय है जीभ के नीचे चीनी रख लेना या फिर उस व्यक्ति को शॉक कर देना या डरा देना जिसे हिचकी आ रही हो। लेकिन यकीन मानिए ये हमेशा काम नहीं करते हैं, लेकिन ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है। सो कीप ट्राइंग। अब दूसरे सवाल के बारे में देखते हैं। हम इंसान घास क्यों नहीं खा सकते हैं? हम इंसान घास इसलिए नहीं खा सकते क्योंकि घास यानी प्लांट बॉडी में सेलुलोज नाम का एक कंपाउंड होता है। हमारे जो फूड आइटम्स होते हैं इसमें फ्रक्टोज या ग्लूकोज नाम के कंपाउंड्स होते हैं जो हमारे बॉडी में आसानी से ब्रेक डाउन हो जाता है और डाइजेस्ट हो जाता है। लेकिन सेलुलोज में एक स्पेशल टाइप का बॉन्ड होता है जिसके कारण हमारे बॉडी में वो ब्रेक डाउन नहीं हो पाता ड्यू टू एब्सेंस ऑफ सिम्बायोटिक बैक्टीरिया। सिम्बायोटिक बैक्टीरिया ही वो बैक्टीरिया है जो कि सेलुलोज के वो स्पेशल टाइप ऑफ बॉन्ड को तोड़ सकता है, जो कि कुछ मैमल्स की बॉडी में होता है, जैसे काउज, हॉर्सेस, गोट्स। उन सब की बॉडी में सिम्बायोटिक बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है। इस कारण से वो सेलुलोज के उस बॉन्ड को तोड़ देता है और आसानी से उन्हें एनर्जी प्रोवाइड करता है। लेकिन हमारे बॉडी में ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि सिम्बायोटिक बैक्टीरिया हमारे बॉडी में एब्सेंट होता है। इसका मतलब ये हुआ कि हम घास खा तो सकते हैं पर उसे डाइजेस्ट नहीं कर सकते। तो अब समय है कुछ अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में जानने का। सबसे पहले ह्यूमन बींग से शुरू करते हैं। हम ह्यूमन बींग्स ही एक ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो पीठ के बल लेट सकते हैं या सो सकते हैं, बिकॉज वी आर स्पेशल। फीमेल्स का हार्ट मेल्स की तुलना में ज़्यादा तेजी से धड़कता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि वो थोड़ी फास्ट होती हैं, और शायद इसीलिए हम ये भी कहते हैं लेडीज फास्ट। चार्ल्स ऑसबॉर्न नाम के एक व्यक्ति थे जिन्हें लगातार 86 सालों तक हिचकी आई थी। इसके बारे में अभी हम लोगों ने बात किया। एवरेज तौर पे लेफ्ट हैंडेड पीपल राइट हैंडेड पीपल की तुलना में 9 साल कम जीते हैं, बट दे आर स्पेशल बिकॉज अमिताभ बच्चन, बराक ओबामा, अल्बर्ट आइंस्टीन, टॉम क्रूज और यहाँ तक कि हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ये सब के सब लेफ्ट हैंडेड ही हैं। एक नॉर्मल मनुष्य अपने सपनों में लगभग 90% भाग भूल जाता है, बट मेरे केस में शायद ये 99% होता है क्योंकि मुझे अपने सपने कभी याद नहीं रहते। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।